पूरे देश के अंदर अब तक 4 चरणों के चुनाव हुए हैं, 3 चरण बाकी है। 4 जून का इंतजार के बगैर पूरे देश के अंदर आवाज आ रही है कि फिर एक बार और अब की बार बहनों और भाइयों, और हरेक ओर से आवाज है, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, हरेक ओर से एक ही आवाज है, और वह है जो राम को लाए हैं 500 वर्षों का इंतजार प्रधानमंत्री जी ने समाप्त करके अयोध्या में रामलला को विराजमान कर दिया है। इस दृष्टि से पूरा भारतवासी अभिभूत है, मोदी जी के तीसरे कार्यकाल का इंतजार कर रहा है।